दोस्तों, क्या आपने सोचा कि हमें जुकाम हो जाने पर हमारी नाक से गंध का अनुभव कम हो जाता है। दोस्तों, गंध को सूंघने का कार्य हमारी नाक द्वारा होता है। जब हम किसी गंध को सूंघते हैं तो वह नाक की तंत्रिकाओं के माध्यम से मस्तिष्क तक पहुंचती है, जिससे हमें गंध की जानकारी मिलती है। परंतु जुकाम हो जाने पर संदेश पहुंचाने वाली तंत्रिकाएं श्लेष्मा के कारण बंद हो जाती हैं, जिससे गंध की जानकारी हमारे मस्तिष्क तक नहीं पहुंचती। तो यही कारण है कि जुकाम हो जाने पर हमारी नाक से गंध का अनुभव होना बंद हो जाता है। दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।